कह हेलो दोस्तों, बाय बाय कह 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 हो ए खाली कह दा। कितना सुंदर छोटी छोटी बच्चा लोग बोलेला मोबाइल में। तुम बोल बोल दा बोला। बता द के में शादी होला, बताओ तो केने शादी होला बताओ है मोबाइलवा में। तू शादी देख ले बड़ा। हाँ हाँ बताओ बताओ कौन में शादी होला केने। सुना ना के झगड़ा कइले बा है मोबाइल में, बताओ तो के झगड़ा कइले बा, कैसे मरले बड़ा लो बताइबा। बताओ हौसल ना जला, बता दिहल जला है। बता दो टाइम बता। हेलो दोस्तों, देखिए हम लोग का जोड़ी कैसा है। ये बूढ़े हैं, अब हम नए हैं। देख लीजिए किस्मत कैसा है, कहाँ लेकर चला गया है। इस बूढ़े से शादी हमारा हो गया है, देख लीजिए। जवान से खोल तो लिया मोर पिछुआरवा शराब के दुकोनिया, शराब काहे पियल ए मटिया लगनु, शराब काहे पियल। कब आई था देखो हमको पता नहीं कब आई। हमारा 80 हेरल बगना हो काम वाला बोली वो कहीं कोड़ रहा है खाली काम कर पठरू। देखिए आप लोग, ये पठरू बोल रहे हैं। एक छोटा सा बच्चा जा रहा है, उसको ये पठरू बोल रहे हैं। कैसे हमारा नसीब है, इनसे शादी कर लिया है। इनको बोलना भी नहीं आता है, हमको भी नहीं आता है, इनको भी नहीं आता है। भगवान कैसे जोड़ी लगाए हैं, एक आनर एक कोरी। और इधर देखिए ज्यादा बदमाशी ये कर रहा है ना, तो इसका पैर भी टूट गया है, देख लीजिए। देखिए एक पैर से विकलांग हो गया है। देखिए इधर कैसे तोड़ लिया है। होता ना वीडियो तो भाग देता रहो। लंगड़ा को पैर दे दो माँ, उसे तेरे सहारा है। अंधा को आँख दे दो माँ, उसे तेरे सहारा है। इस बेचारा बच्चों को पैर टूट गया है, देख लीजिए कैसे। देखिए दोस्तों, क्या बताएं, बहुत दुख की बात है कि हमारे घर मतलब वो उसको किसी ने पैर को धक्का मार के तोड़ के भाग गया है। बहुत दिक्कत है। और हम दोनों आदमी ऐसे मजदूरी करके कैसे हूँ अपना पेट भरते हैं। हम लोग क्या करें, कुछ समझ में नहीं आता है, लेकिन इंसान ऐसे हैं। देखिए हम 2 बकरी भी रखे हैं, यही हमारा घर है।
अभी कपड़ा धोना है बहुत सारा। देखिए इधर हम कपड़ा धोने जा रहे हैं, अभी उधर कपड़ा धोने के लिए रखी हूँ। देखिए उधर 2 बकरी रखे हैं। मोदी जी हमको भी 10,000 रुपये दिए हैं तो 2 बकरी खरीद के रखे हैं, देख लीजिए। इधर देखिए कपड़ा भी धोना है, अभी इतना सारा कपड़ा बच गया, अभी धो रहे हैं। कपड़ा धोऊंगी, उसके बाद से अभी ढेर सारा काम बाकी रह गया है, उसको भी करूंगी। आप लोग को मेरे वीडियो के माध्यम से हम ज़रूर दिखाएंगे क्या क्या करना है। अभी बहुत सारा काम बाकी है। अभी दिखाऊंगी। अभी हमारा आदमी आया है काम करके। हमारे आदमी गए थे, मतलब ईटा बालू के काम करते हैं, तो वही करके आए हैं, तो हम उनको खाना दे दिए हैं। अब बर्तन धो के रखूँगी, उसके बाद से ना अभी ढेर सारा काम बाकी है। अब इतना ही बना के अब रख रही हूँ।